बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बिस्मिल्लाह घरेलू चैनल के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, आज हम जो रेसिपी लेकर आए हैं वो है फ्रेंच फ्राइज़ की। फ्रेंच फ्राइज़ जो आपने देखा होगा बच्चे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो देखिए, हमने आलू काट के रख लिए हैं ये लंबाई में। जब हम आलू खरीदते हैं वो भी हम लंबाई में थोड़ा लेते हैं। ये देखें, और इसको हमने पानी में डुबो दिया है। पानी में हमने थोड़ा सा नमक डाल दिया था। ये पानी में जो है ना, ये नमक तो एडजस्ट कर लेंगे। तो हम आपको बताते हैं किस तरीके से इसको फ्राई करेंगे। जी नाजरीन, ये देखिए, हमने फ्राई पैन में ऑयल रख लिया है। ये ऑयल हम इतना डालेंगे जिसमें तमाम के तमाम जो ये चिप्स है ना, ये उसमें डीप कर जाए। तो हमें डीप फ्राई करना है। डीप फ्राई करने के लिए हमने क्या किया, ये देखिए, हमने इनको पहले छन्ने में निकाल लिया इस तरीके से, ताकि इसमें जो पानी था वो अच्छी तरीके से खुश्क हो जाए। वरना पानी जो है वो तेल में आपको पता है कि नुकसान देता है, अपने ऊपर छींटे आ जाती हैं, नुकसान हो जाता है। ये देखें, हम इसमें डालेंगे आराम से, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलते हुए। ये देखिए नाज़रीन, ये आलू इसमें फ्राई हो रहे हैं और इसको हम थोड़ा तेज़ आंच पे करेंगे पहले। तो इसको हम साथ साथ हिलाते रहेंगे ताकि ये इसमें ख़राब ना हो जाए। ये देखें, इस तरीके से थोड़ी देर के लिए हम इसे छोड़ देंगे। इसमें से पानी तकरीबन काफ़ी हद तक निकल चुका है। जी नाज़रीन, ये देखें, ये भी आप देखें पूरी तरीके से फ्राई नहीं हो, थोड़े ब्राउन होंगे तो हम इसको निकालेंगे। तो नाज़रीन, ये हम जो है इसको, हमारा कहने का मकसद ये होता है ज़्यादा से ज़्यादा कि हम बाहर की चीज़ों का कम से कम इस्तेमाल करें। अक्सर आपको पता है कि बच्चे जो है ना, ये पसंद करते हैं इस तरह की डिशेस वगैरह, इस तरह की चीज़ें पसंद करते हैं। तो हमें चाहिए कि हम घर में जितनी हम बाहर ख़रीद के एक बंदा खाता है, एक इंसान खाता है, उसमें से सारा पूरा का पूरा घर उसमें खा लेगा इतने पैसों में, जितने पैसों में ये हम एक बंदा बाहर का खाता है वो। ये तो देखें, आराम से हम आधे किलो आलू, 1 किलो आलू लेके हम आराम से बना सकते हैं। देखें, बहुत अच्छे मज़े के बनते हैं, सफाई से बनते हैं, बच्चे बड़े सब इसको पसंद करते हैं। ये हमें चलाना इसलिए चाहिए, हमें इसलिए इसको चलाते रहना है ताकि चिपक न जाए। अगर आपके पास नॉन स्टिक पैन नहीं है तब भी आप आराम से इसको बना सकते हैं। देखें, जैसे ये इसमें रेडनेस आएगी, हम इसको फ़ौरन निकालना शुरू कर देंगे। हाथ बचाते हुए बहुत आराम से इसको बनाना है। जी नाज़रीन, ये देखें, ये इसमें ये देखें रेडनेस आना शुरू हो गई। ये देखें, अब इसको हम निकालना शुरू करेंगे। और ये हम इस तरीके से पहले हल्की आंच में इसलिए बनाते हैं ताकि गल भी जाए ना, क्योंकि गले हुए नहीं होंगे तो हमें बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे। अब आंच और ज़्यादा हम हल्की कर देते हैं और निकालने के लिए भी हम देखें छन्ने का इस्तेमाल करेंगे ताकि हमारे हाथ पे छींटे ना आ जाए। ये देखें, वैसे तो हम इससे भी निकाल सकते हैं लेकिन इससे ज़रा जल्दी हो जाएगा। ये देखें, जी नाज़रीन, ये आप देख सकते हैं कि हमने ये सारे के सारे इसमें छन्ने में निकाल लिए हैं, ग्रिल में निकाल लिए हैं। देखें, ये देखें, बहुत अच्छे बने, सॉफ्ट हैं। ये देखें, मज़ेदार किस्म के। जब हम इनको निकालेंगे ना, तो अब हमने क्या करना है कि इस पर एक पेपर हम बिछा लेंगे ताकि इस पेपर पे ये इसमें जो ऑयल होता है वो जज्ब हो जाए। ये देखें, इसको हम केचप के साथ खाएं या फिर चाट मसाला इसके ऊपर डाल के खाएं, बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। जी नाज़रीन, हमारी आज की रेसिपी थी ये फ्रेंच फ्राइज़। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। सो प्लीज लाइक, कमेंट, शेयर,
Subscribe and press the bell icon so you never miss any video from बिस्मिल्लाह घरेलू चैनल। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ताला आपका हामिद व नासिर।